अभी देखिए कार्बन को साथ मैंने अटैच कर दिया है आर्मेचर को। ये बहुत ही मुश्किल एक काम है, आपको बहुत ही धीरे धीरे करना पड़ेगा। अभी इसमें मैग्नेट फिट करते। देखिए इस जगह पे एक कट बना हुआ है काला, देख सकते हैं। तो इसमें भी एक कट बना हुआ है, इस कट के साथ ये वाला को मैचिंग करना है और इसको लगना भी बहुत मुश्किल है। देखिए तो धीरे धीरे से इसमें अंदर घुसाना पड़ेगा। अभी इसको इसमें फिटिंग करते हैं। देखिए इस तरीके से हो जाएगा इसके अंदर।